मोबाइल रिपेयरिंग होती है, फोल्डर, टच, एलसीडी, आईसी लेबल, कोई भी काम करवाइए, एसेसरीज, सारी सुविधा उपलब्ध है। आधार पेमेंट सर्विस भी है हमारे पास, मनी ट्रांसफर भी है। किसी भी सेवा के लिए एक बार सेवा का अवसर दीजिए। और ये सब काम कराने के लिए कौन सी लोकेशन पे आना पड़ेगा? ये सब काम कराने नवीन मंडी नियर वैल्यू प्लस HDFC बैंक के सामने, होम ट्रॉपिकल मोबाइल सेंटर।